मेरा नाम डॉक्टर महेंद्र सिंह है। मेरी एज जो ना 71 ईयर्स है और मैं बसंत विहार करनाल में रहता हूँ। और मैं काफ़ी दिन से 3-4 साल से मैं बीमार था। मुझे कफ की भी शिकायत थी, लीवर की भी शिकायत थी, मेरा ब्लड भी ठीक नहीं था। तो जो ना मैंने काफ़ी जगह इलाज कराया, लेकिन मेरे दिमाग में इनको टेंशन रहती थी, मैं कहीं से भी ठीक नहीं हुआ। 4-5 साल इलाज कराने के बाद मैं फिर यह कबीर औषधालय में आया। यहाँ से मैं अपना नाड़ी चेकअप कराया। नाड़ी चेकअप कराने के बाद मैंने यहाँ से दवाई ली। 2-2.5 महीने के बाद मैं तकरीबन 75% ठीक हूँ। कृपया मेरी आपसे प्रार्थना है, हाथ जोड़कर आप जरूर एक बार फ्री नाड़ी चेकअप होता है यहाँ, आप फ्री नाड़ी चेकअप यहाँ आकर कराएं और लाभ उठाएं।